الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الطهور شطر الإيمان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم انتہائی قابل احترام سامعین گرامی، اسلام ایک دین فطرت مذہب ہے اور اسلام انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں کے اوپر بحث کرتا ہے، تمام شعبہ جات کو لیتا ہے اور جتنے بھی انسان کے زندگی کے مدارج ہیں تمام کے لیے احکامات وہ جاری کرتا ہے۔ خاص طور پر جہاں اسلام نے عقائد کو گندگیوں سے پاک کرنے کے اوپر بڑی بسط و تفصیل سے احکام اتارے ہیں، وہیں انسان کے ظاہر کو گندگیوں سے پاک اور صاف رکھنے کے لیے بھی اسلام نے بڑے جامع احکامات عطا فرمائے ہیں۔ انسان کا ظاہر ہو اس کے لیے بھی، جس کو ظاہری ناپاکی کہا جاتا ہے، اسی طرح حکمی ناپاکی، اس کے لیے بھی احکامات۔ حکمی ناپاکی کیا ہوتی ہے؟ کہ انسان کو وضو کی حاجت ہو جائے، غسل کی حاجت ہو، یہ حکمن ناپاکی ہے، اس کے بھی احکام موجود ہیں۔ ایک آدمی ابھی غسل لے کر نکلا ہے، صابن سے اور شیمپو سے خوب اچھے طریقے سے نہایا ہے، اس کا وضو ٹوٹ گیا، تو یہ پہلے نہانا شیمپو صابن کے ساتھ کفایت نہیں کرے گا، اس کو دوبارہ سے وضو کرنا پڑے گا۔ اور کم سے کم دن میں 5 مرتبہ تو اعضائے رئیسہ کو دھونے کا حکم ہے، چہرے کو دھوو، ہاتھوں کو دھوو، سر پر مسح کرو، پاؤں کو دھوو۔ اور اسی طرح اگر کسی کو حد سے اکبر یعنی نہانے کی حاجت پیش آ گئی ہے تو اس کے لیے بھی حکم ہے کہ وہ غسل کرے۔ تو جیسے یہ حکمی ناپاکیاں ہیں، اسی طرح حقیقی ناپاکیاں، کوئی نجاست لگ گئی، خون لگ گیا، پیشاب لگ گیا، کوئی بھی نجس چیز لگ گئی، تو اس کے بھی دھونے کا حکم ہے۔ اگر نہیں دھوئے گا تو نماز نہیں ہوگی۔ دن میں 5 نمازیں فرض ہیں اور 5 نمازوں کے لیے حکم یہ ہے کہ اس کا بدن بھی پاک ہو، دونوں قسم کی ناپاکیوں سے پاک ہو، حکمی ناپاکی سے بھی، حقیقی ناپاکی سے بھی، اس کے کپڑے بھی پاک ہوں، وہ جہاں نماز پڑھ رہا ہے وہ جگہ بھی پاک ہو، اور دن میں 5 مرتبہ یہ حکم۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جس کے منہ سے بدبو آ رہی ہو، کچا پیاز کھانے یا لہسن کھانے،
या कोई भी ऐसी बदबूदार चीज़ के इस्तेमाल करने की वजह से वो हमारी मसाजिद में ना आए। और वो अहले मस्जिद को, चाहे वो इंसान हो या फरिश्ते हों, उनको तकलीफ़ ना पहुँचाए। ये इस्लाम की खूबसूरती है कि इस्लाम जैसे ख़ुद पाक और साफ सुथरा मज़हब है, शिर्क से पाक है, बिदात और खराफात से पाक है, इसी तरह इस्लाम अपने मानने वालों को भी इन तमाम गंदगियों से पाक और साफ़ करना चाहता है। लिहाजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अत्तुहूर शतरुल ईमान, पाकीज़गी, सफाई सुथराई, ये आधा ईमान है। यानी अगर कोई कलिमा पढ़कर मुसलमान हो गया लेकिन अपने जिस्म को पाक नहीं कर रहा, कपड़ों को पाक नहीं कर रहा, सफाई सुथराई, पाकीज़गी और नज़ाफ़त को हासिल नहीं कर रहा, उसका ईमान आधा है। वो आधा मोमिन है। जब वो पाक और साफ़ सुथरा हो जाएगा, ये पूरा मोमिन बन जाएगा, मुकम्मल साहिब ईमान बन जाएगा। अत्तुहूर शतरुल ईमान का ये मतलब है। और इसके बारे में आप अलैहिस्सलाम के तफसीली अहकामात, लिहाजा फरमाया, ला यक़बलुल्लाहु सलातन बिग़ैर तहूर, अल्लाह ताला पाकीज़गी के बग़ैर नमाज को कबूल नहीं करता। जैसे मैंने पहले तमहीदन अर्ज़ कर दिया कि हुक्मी नापाकी से भी पाक होना ज़रूरी है, ज़ाहरी नापाकी से भी पाक होना ज़रूरी, और जहाँ नमाज पढ़ रहा है उसका भी पाक होना ज़रूरी। और हकीकी नमाज की कबूलियत के लिए तो दिल का पाक होना भी शर्त, नियत का पाक होना भी शर्त है। अगर किसी की नियत फासिद है, ज़ाहरी जिस्म और कपड़ा पाक है, नियत नापाक है, यानी गैरुल्लाह के लिए नियत किए हुए वो खड़ा है नमाज में, तो उसकी नमाज कबूल नहीं है। जैसे कि हदीस पाक में आता है कि पुराने कपड़े की तरह लपेट कर नमाजी के मुँह पर मार दी जाती, कि ऐसी इबादतों की हमें ज़रूरत नहीं। इबादत लाओ कि जिसके अंदर नियत सिर्फ मेरी हो, वो इबादत खालिस मेरी रज़ा जोई के लिए हो, वो इबादत कबूल की जाएगी, उसके अलावा इबादत कबूल नहीं है। तो नियत भी पाक हो, आदमी का दिल भी पाक हो, वो भी बातिल और फासिद ख्यालात से भरा हुआ ना हो, नमाज की तरफ मुतवज्जे हो, तो ज़ाहरी नापाकियों से पाक होने के साथ साथ बातनी, कल्बी और जहन की पाकी का होना भी ज़रूरी है। और देखें, ये पाकीज़गी, ये नज़ाफ़त, ये साफ़ सुथरा रहना, ये अल्लाह ताला को इस क़दर पसंद है कि मस्जिद कुबा के अंदर वो हज़रात सहाबा जो खूब पाकीज़गी को इख्तियार करते थे, अल्लाह ताला ने उनकी तारीफ़ फरमाई। रब ने उन इंसानों की तारीफ़ की और हमेशा के लिए उनकी तारीफ़ को कुरान बनाकर महफूज कर दिया। लमस्जिद उस सिज़ालत तकवा, ऐ मेरे नबी, वो मस्जिद जिसकी बुनियाद ही पहले दिन से तकवे पर रखी गई है, आप वहाँ जाएँ, वहाँ जाकर नमाज को कायम करें। और उसके अंदर ऐसे लोग हैं, युहिब्बून अय्यत तहरू, कि वो खूब पाक साफ़ होने को पसंद करते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन, अल्लाह भी पाक साफ़ होने वालों को पसंद करता है, अल्लाह उनसे मोहब्बत करते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा अहले कुबा से कि तुम्हारा क्या अमल है कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए तारीफ़ी कलिमात कहे, आयात उतारी, कुरान बना दिया कि तुम्हारी तारीफ़ की, कि तुम बड़े पाक साफ़ हो, क्या अमल है? उन्होंने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, हम बाहर कज़ाए हाजत के लिए जाते हैं तो ढेले से वहाँ से इस्तंजा करके आते हैं, फिर यहाँ आकर पानी से फिर इस्तंजा करते हैं, फिर वुज़ू करते हैं, ये दो मरतबा हम उस नापाकी से पाकी हासिल करते हैं। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, इस अमल की वजह से अल्लाह ताला ने तुम्हारी तारीफ़ कर, ये ऐसा खूबसूरत अमल, पाक और साफ रहना। और दूसरी जगह सूरह बकरा के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन, अल्लाह तोबा करने वाले, खूब तोबा करने वाले, बार बार तोबा करने वाले, अल्लाह उनको भी पसंद करते हैं, महबूब रखते हैं। और इसी तरह जो खूब पाक और साफ़ रहते हैं, अल्लाह ताला उनको भी पसंद करते हैं। तो इससे पता चल रहा है
کے صفائی ستھرائی یہ اسلام کی تعلیمات ہیں، یہ باطل کی، غیر کی، گورے کی، کسی غیر مسلم کی تعلیمات نہیں ہیں، کسی غیر مسلم کنٹری کی تعلیمات نہیں ہیں، یہ اصل میں ہماری تعلیمات، ہمارا مذہب ہمیں بتلاتا ہے کہ کیسے جینا ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حق علی کل مسلم ان یغتسل فی کل سبعۃ ایام یوما یغسل فیہ رأسہ وجسدہ، متفق علی، بخاری شریف میں بھی روایت، مسلم شریف میں، کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر مسلمان پر اللہ کا ایک واجب ہے، اور وہ اللہ کا واجب کیا ہے کہ 7 دنوں کے اندر تو کسی دن کے اندر وہ خوب اچھے طریقے سے نہائے دھوئے، اپنے سر کو بھی دھوئے، اپنے جسم کو بھی دھوئے، اور خوب صفائی حاصل کر، یہ تو اللہ تعالیٰ کا واجب ہے۔ اور جیسے ہمارا علاقہ ہے، اور آج کل جیسے ہمارے ہاں موسم اگست کے مہینے میں، اس میں تو ہر روز میں سمجھتا ہوں بے اعتبار پاکیزگی کے، وہ ایک مرتبہ صابن شیمپو سے نہانا تو فرض ہے، کہ جو حالت ہو جاتی کپڑوں کی بھی بندے کی بھی، اور اصل کپڑے کی زندگی وہ ایک دن ہی ہوتی، دوسرے دن تو زبردستی والی بات۔ تو بہرحال فرمایا کہ ایک دن تو ضروری ہے، اور یہ غسل جمعہ وہ ابتدائی اسلام کے اندر تو واجب قرار دیا گیا تھا، کیونکہ مسجد کی چھت نیچی تھی، سپیس کم تھی وہاں، اور حضرات صحابہ کرام وہ موٹے اون والے کپڑے پہنتے تھے، تو گرمی میں پسینے کی وجہ سے ان میں سمیل پیدا ہو جاتی تھی۔ تو جب جمعے والے دن ایک اجتماع ہوتا، جمع غفیر ہوتا، تو مسجد بھی چھت بھی اس کی نیچی ہے، اور آب و ہوا کا بھی اتنا کوئی اس میں دخل نہیں تھا، تو اس کثرت کی وجہ سے، صحابہ کرام کے مجمع کی وجہ سے کچھ سمیل پیدا ہو جاتی تھی۔ تو آپ علیہ السلام نے ابتدا میں اس کو وجوب کا درجہ دیا تھا کہ جمعے والے دن تو تم پر واجب ہے کہ تم لوگ خوب اچھے طریقے سے وہ غسل کرو اور پاکی سا جو ہے حاصل کرو۔ تو آج بھی اگرچہ وجوب کا درجہ نہیں ہے، لیکن بہرحال استحباب کا درجہ تو اب بھی ہے، کہ کم سے کم 7ویں دن تو انسان وہ اپنے بالوں کو، جو زائد بال ہوتے ہیں ان کو کاٹنے کا اہتمام کرے، ناخن کاٹے، اور اچھے کپڑے پہنے، اچھے طریقے سے نہا کر خوشبو لگائے۔ تو یہ تو اب بھی سنتیں اور استحباب اب بھی موجود ہے، جو ختم نہیں ہوا۔ اور اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو داؤد شریف کی روایت ہے، لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک مع کل صلاۃ، اگر مجھے یہ خوف نہ ہوتا کہ میری امت تنگی میں پڑ جائے گی، تکلیف میں پڑ جائے گی، ان کے اوپر شاق گزرے گا، اگر مجھے یہ خوف نہ ہوتا تو ہر نماز کے ساتھ مسواک کو لازم قرار دے دیتا، کہ نماز ہوگی تب جب تم مسواک کر کے آؤ گے، ورنہ نماز ہی نہیں ہوگی، یہ لازم قرار دینا۔ جیسے وضو لازم ہے، ایسے میں مسواک کو لازم قرار دیتا، لیکن ڈرتا یہ ہوں کہ میری امت مشقت میں نہ پڑ جائے، ہو سکتا ہے سفر میں، ہو سکتا ہے کسی موقع پر مسواک نہ ہو اور وہ پھر تنگی میں پڑ جائیں، اس لیے حکم نہیں دیتا۔ ورنہ آپ علیہ السلام کی دل کی خواہش کیا تھی کہ یہ لازم ہونی چاہیے، مسواک لازم ہونی چاہیے، اس لیے آپ علیہ السلام نے فرمایا، ایسا شخص ہماری مسجد میں نہ آئے جس کے منہ سے بدبو آتی ہو، جس نے کوئی بدبودار چیز کھائی ہو، وہ نہ آئے، وہ انسانوں کو بھی تکلیف دے گا، وہ فرشتوں کو بھی تکلیف دے گا۔ حتیٰ کہ ایسا شخص جس کو کوئی ایسا مرض لاحق ہو، جس مرض کی وجہ سے دوسرے لوگ کراہت محسوس کرتے ہوں، تو اس بیماری والے کے لیے بھی حکم یہ ہے کہ وہ اپنے گھر میں نماز ادا کرے، وہ مسجد میں نہ آئے۔ حالانکہ مسجد میں نماز ادا کرنے کی اہمیت کتنی ہے کہ آپ نے سنا ہوگا احادیث میں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنی جگہ کسی اور کو نماز پڑھانے کے لیے کھڑا کروں، اور محلے کے نوجوانوں کو لے کر ان گھروں میں جاؤں کہ جو لوگ بلا عذر اپنے گھروں میں نماز ادا کر رہے ہیں، اور لکڑیاں اکٹھی کر کے ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔
इस कदर अहमियत है मस्जिद के अंदर आकर नमाज अदा करने की, लेकिन उस ऐसा शख्स जिसके ज़ख्मों या जिसकी बीमारी इस नोयत की हो कि उसकी वजह से दूसरों को कराहत होती हो, उसके लिए हुक्म यह है कि वो घर में रहे, मस्जिद में ना आए। और आप अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा ऐसी हुआ, कुछ सहाबा ने वो ऐसी कोई बदबूदार चीज़ गालबन लहसुन था या प्याज था, वो कई दिन से भूखे थे, तो एक जगह से उनको ये मिल गया तो उन्होंने इसको जल्दी जल्दी खा लिया, तो मुंह से बू आने लगी, तो सहाबा कहते हैं आप अलैहिस्सलाम ने हमें वो जन्नतुल बकी तक दूर भेज दी कि वहाँ चले जाओ, जब तक तुम्हारे मुँह की स्मेल ख़त्म नहीं होती उस वक्त तक मस्जिद में आने की ज़रूरत नहीं। और आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुझे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मिसवाक करने की इस कदर ताकीद की और मैंने भी इस कदर एहतमाम किया कि मुझे खौफ होने लगा कि कहीं मेरे मसूड़े कसरत मिसवाक से ज़ख्मी ना हो जाएं। हालांकि अब हम देख लें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ऐसी थी कि आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया था कि जिस्म के किसी हिस्से से बू नहीं आती थी, स्मेल नहीं आती थी। आप नबी को कभी जुएं नहीं पड़ती, नबी के जिस्म पर मैल नहीं पैदा होता। वो अल्लाह ताला के ऐसे मुकर्रब लोग होते हैं जिनका जिन हस्तियों का सोने से वज़ू ना टूटे, वो हस्तियाँ किस कदर पाकिज़ा होंगी जिनका पसीना अरब की खुशबुओं में से सबसे कमाल दर्जे की खुशबू हो, वो कैसे खूबसूरत और खुशबू वाले नबी होंगे, उनके मुंह से बू आना ये तो मुमकिन ही नहीं था। ये उसके बावजूद आप अलैहिस्सलाम मिसवाक का इस कदर एहतमाम फरमा रहे हैं कि खौफ कर रहे हैं कि मेरे मसूड़े ज़ख्मी ना हो जाएं। तो हमारा क्या हाल है? लोग सिगरेट पीते हैं मस्जिद में आ जाते हैं, लोग खाना खाते हैं मुँह साफ़ नहीं करते मस्जिद में आ जाते हैं, बाज़ मरतबा साथ खड़ा होना मुश्किल हो जाता है और आदमी कह नहीं पाता उसको कि मैं कैसे कहूँ यार, ये नाराज़ हो जाएगा। तो इसलिए दिन में दो वक्त तो ब्रश को का इल्तज़ाम करना चाहिए रात को सोने से पहले और सुबह को नाश्ते के बाद, ये दो वक्त तो ब्रश का इल्तज़ाम करना चाहिए और पांच मरबा मिसवाक का इल्तज़ाम करना चाहिए, क्योंकि ब्रश से एक चीज़ तो हासिल हो जाएगी सफाई, लेकिन मिसवाक वाली सुन्नत का सवाब आपको नहीं मिलेगा। इसलिए वुज़ू के साथ आपने मिसवाक का अहतमाम करना है। और मिसवाक अगर आप चलते फिरते मुख्तलिफ़ जगहों पर जाते हैं, यानी कभी घर में वुज़ू किया, कभी मस्जिद में, फिर जेब में रखें, और अगर घर से ही वुज़ू का अहतमाम होता है तो फिर घर में वुज़ू की जगह पर आप रखें अपनी मिसवाक। और बेहतर तरीक़ा तो यह है कि आदमी बिला मजबूरी मस्जिद में वुज़ू ना करे, इसलिए कि जो हर कदम पर नेकी गुनाह माफ़ और दर्जा बुलंद की फजीलत है वो घर से वुज़ू करके चलने वाले के बारे में है, मस्जिद में आकर वुज़ू करने के बारे में ये फजीलत नहीं। हदीस में अल्फाज ये हैं, जो अपने घर से वुज़ू करे और वुज़ू करके नमाज के इरादे से मस्जिद की तरफ चले तो उसके हर कदम पर ये नहीं किया, तो वो फजीलत ही घर से वुज़ू करने वाले के बारे में। तो इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरा मशक्क़त का खौफ ना होता तो लाजिम कर देता मिसवाक। और फरमाया कि अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, मन कान लहू शारुन फल युक्रिम हु, जिसके बाल हों वो उनको संवार कर भी रखे। ये नहीं है कि दाढ़ी मुबारक तो रख ली है लेकिन इधर से उड़ी जा रही है, उधर से उड़ी जा रही है और बेढंगी है और उसको संवारा नहीं गया, उसकी कतो बुरीद नहीं की गई, तराशा नहीं गया, उसको बराबर नहीं किया गया, और मूछें हैं तो वो बेतुकी बड़ी हुई हैं, बाल हैं तो वो फजूल किस्म के बढ़े हुए हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। फरमाया कि जिसके बाल हों वो उनका इकराम करे, वो उनको संवारे, उनको सही रखे कि देखने वाले, जैसे उलमा फरमाते हैं कि दाढ़ी ऐसे रखो, पगड़ी ऐसी बांधो, टोपी ऐसी रखो सर पर कि देखने वाले को रग़बत हो कि मैं भी ऐसा करूं। ऐसा अमल ना करो, सुन्नत को इस अंदाज़ में पूरा ना करो कि देखने वाला कहे ये सुन्नत है तो भाई मैं तो ना ही करूँ तो बेहतर, ऐसा ना। सुन्नत को संवार कर, खूबसूरत बनाकर, ताकि उसमें जाज़बियत हो, उसमें कशिश हो।
इस अंदाज में करना चाहिए। और इसी तरह एक मरतबा जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकब्बुर के ममनू होने और कभी होने के बारे में इरशाद फरमाया तो सहाबा किराम सोचने लग गए कि हमें तो अच्छे कपड़े, अच्छा जूता, साफ़ सुथरा रहना ये अच्छा लगता है, कहीं ये तकब्बुर तो नहीं। तो सहाबा ने पूछ लिया, या रसूल अल्लाह हम तो चाहते हैं कि हमारे कपड़े अच्छे हों, हमारा जूता अच्छा हो। तो आप अलैहिस्सलाम ने इसके जवाब में इरशाद फरमाया इन्नल्लाह जमील युहिब्बुल जमाल, अल्लाह ख़ुद खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद करते हैं। ये तकब्बुर नहीं है, तकब्बुर है बतरुल हक़ व गमतुन नास, हक बात को मानने से टाल मटोल करने लग जाना, जैसे बाद लोग आगे से कीड़े निकालने लग जाते हैं, बातों में से बातें निकालने लग जाते हैं कि जी यूं क्यों नहीं है, ऐसे क्यों नहीं है। हक़ को फ़ौरन कबूल कर लेना ये है एक मोमिन की अलामत, और उसको कबूल ना करना, टाल मटोल करना, ये तकब्बुर है। और गम तो नास, लोगों को घटिया जानना, ये तकब्बुर है। अच्छा कपड़ा पहनना, साफ़ सुथरा रहना, ये तकब्बुर नहीं है। बल्कि एक और जगह तो यूँ आया है कि अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि उसकी नेमत का बंदे के ऊपर इजहार हो, बंदे के ऊपर रब की नेमत नज़र आए। लिहाजा अगर कोई अच्छा पहन सकता है, अच्छा वरत सकता है, उसके बावजूद वो खाम खा अपने ऊपर अल्लाह की नेमत का इजहार नहीं कर रहा और घटिया चीज़ें इस्तेमाल कर रहा है, तो ये तो हकीकत में नाशुकरों की लिस्ट के अंदर शामिल, नाशुकरों में चला गया। शुक्र गुजारी की एक शक्ल ये है कि वो अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करें। जैसे बाद लोगों को देखा इंतहाई ऐसा मोटरसाइकिल इस्तेमाल कर रहे होंगे कि ना उसके इशारे जलते होंगे, ना उसकी लाइट जलती होगी, ना उसके बॉडी गार्ड होंगे, और वो बड़े शौक से चला रहे होंगे। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, चीज़ को, हर चीज़ को उसके आदाब के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। मैं कहता होता हूँ कि जी हमने अंग्रेज़ से मोटरसाइकिल तो ले लिया, हेलमेट नहीं लिया, उससे गाड़ी तो लेते हैं, बेल्ट नहीं लेते। लिहाजा मोटरसाइकिल से जब एक्सीडेंट होता है तो सबसे पहली चोट कहाँ लगती है? सर पे लगती है, और सर सबसे नाजुक चीज़ है। फिर हम ही कह रहे होते हैं ये शैतानी चरखा है, ये शैतानी चरखा नहीं था, आपने इसको इस्तेमाल ठीक तरीके से नहीं किया, अगर सही तरीके से इस्तेमाल करते तो फिर ये आपके लिए मुफीद होता। तो हम हर चीज़ को उसके आदाब के साथ इस्तेमाल करें। इसलिए मोटरसाइकिल की लाइट का इसलिए भी होना ज़रूरी है कि जैसे आपके लिए ये ज़रूरी है कि आपको दूसरे लोग नज़र आएँ, तो दूसरों के लिए भी तो ये ज़रूरी है कि आप उनको नज़र आएँ। वो तभी आपको बचा पाएंगे ना कि जब आप उनको नज़र आ रहे होंगे। तो जब आपके मोटरसाइकिल की लाइट ही नहीं होगी तो आप दूसरों को कैसे नज़र आएंगे? तो ये भी एक हादसे का सबब बन जाता है। तो दूसरे को भी हादसे से बचाना चाहिए, ख़ुद भी हादसे से बचना चाहिए। तो हर चीज़ को उसके आदाब के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। इसी तरह मुसनद अहमद की रिवायत है कि एक मरबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा कि उसके बाल बिखरे हुए थे। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अमा काना यजिदु हाज़ा मा युसक्किनु बिही शारा, क्या ये कोई ऐसी चीज़ नहीं पाता जिससे अपने बालों को संवार ले? और इसी तरह एक मैले कपड़े वालों को देखा तो फरमाया अमा काना हाज़ा यजिदु माअन यग़सिलु बिही सौबा, क्या ये पानी नहीं पाता, इसके पास पानी नहीं है कि अपने कपड़ों को धो ले, गंदे कपड़े पहनकर घूम रहे। ये जो है अहले बसीरत और अहले तिब का इस बात पर इत्तेफाक़ है कि इंसान का जो दिमाग है वो एक सेहतमंद जिस्म में परवरिश पाता है। सेहतमंद आदमी की राय भी सेहतमंद होती है, बीमार आदमी की राय भी बीमार होती है। और साफ़ सुथरे और हरे भरे माहौल के अंदर रहने वाले की राय भी हरी भरी होती है, साफ़ सुथरी होती है, और गंदे मंदे माहौल के अंदर रहने वाले की राय भी ऐसी होती है। तो इसलिए एक सेहतमंद दिमाग पाने के लिए आपको सेहतमंद जिस्म की ज़रूरत है, और सेहतमंद जिस्म हासिल करने के लिए आपको एक सेहतमंद माहौल की ज़रूरत है। और माहौल सेहतमंद कब होगा? जब आपका जिस्म भी पाक साफ़ होगा और आपका माहौल भी
पाक साफ हो। इसी तरह तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह तय्यिबुन युहिब्बु तय्यिबा, अल्लाह पाक हैं पाक को पसंद करते हैं। नज़ीफ़ुन युहिब्बुन नज़ीफ़ा, साफ़ सुथरे हैं साफ़ सुथरे को ही पसंद करते हैं। करीमुन युहिब्बुल करमा, अल्लाह ताला करीम हैं और करीम शख्स को ही पसंद करते हैं। जव्वादुन युहिब्बुल जूदा, अल्लाह ताला सखी हैं सखी को ही पसंद करते हैं। फनज़िफू अफ़नियतकुम, लिहाजा अपने घरों के फिना को भी साफ़ किया करो। घरों के फिना से मुराद है घर के बाहर की जगह, चाहे वो गली हो चाहे वो साथ में कोई प्लाट हो, वो घर का फिना है। अब ये हमारी मस्जिद है, ये जो साथ वाला प्लाट है ये मस्जिद का फिना है, वो जो सामने वाला प्लाट है वो भी मस्जिद का फिना है, इसको फिनाए मस्जिद कहेंगे, फिनाए बैत। फिना का माना होता है सहन, और सहन से मुराद इस फिना वाली सिलाह के अंदर हर वो जगह आ जाती है जो मुत्तसिल है जुड़ी हुई, तो ये फिना है, इसकी दाइमाई की जगह सारी फिना है। तो आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि अपने फिना को भी साफ़ किया करो। वला तशब्बहुल यहूद, यहूदियों की मुशाबहत इख्तियार मत करो, कि उस ज़माने में यहूद क्या करते थे, घरों को भी गंदा रखते थे और अगर घरों को साफ़ किया तो कूड़ा उठाकर बाहर फेंक देते। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया उनकी तरह मत करो, तुम अपने घर को भी साफ़ रखो और अपने घर के फिना को भी साफ़ रखो। इसी तरह आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इत्तकुल लानैन, दो काबिल लानत कामों से बचो। सहाबा ने अर्ज़ किया कि वमल लानान या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल वो काबिल लानत काम क्या हैं? फरमाया अल्लज़ी यतखल्ला फ़ी तरीक़िन नास, जो लोगों के रास्ते में पखाना पेशाब करे, औ फ़ी ज़िल्लिहिम, या लोगों की साए वाली जगह में बैठकर ऐसी हरकत करे, इससे लोगों को गुज़रने में तकलीफ़ होगी, लोगों को साए के अंदर राहत हासिल करने में तकलीफ़ होगी, लिहाजा ये दोनों काम मलऊन हैं और इन दोनों कामों को करने वाला भी मलऊन है। और इसी तरह आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया मुस्लिम शरीफ की रिवायत अग़लिकू अबवाबकुम, अपने घरों के दरवाज़ों को बंद रखा करो। वअवकू अस्कियातकुम, और अपने पानी पीने के बर्तनों को भी बंद रखा करो। वो उस ज़माने में मशकें इस्तेमाल होती थी, तो अवकू का मतलब यह है कि उनका मुंह किसी रस्सी से बांध कर रखा करो, उसको खुला मत रखो। और फरमाया वखम्मिरू आनियतकुम, अपने बर्तनों को ढाँप कर रखा करो, गिलास भी उल्टा रखना चाहिए और अगर कोई खाने वाला बर्तन है उसको ढक कर रखना चाहिए, कभी भी उसको नंगा नहीं छोड़ना चाहिए। और फरमाया अतफ़िऊ सुरूजकुम, और अपने चिरागों को बुझा दिया करो जब रात को सोने लगो। ये नबवी तालीमात, ये सारा हमारा मज़हब है जो हमें तालीम दे रहे। आज मसला ये है कि पहली बात तो बाज़ लोग ये समझते हैं कि बुज़ुर्गी क्या है, वो समझते हैं कि जी बिखरे हुए बालों वाला होना, गंदे मंदे कपड़े, जिसको अपने कपड़ों का होश नहीं। बाज़ ऐसे लोग जिनको कपड़े पहनने का भी होश नहीं उनको पीर बनाया हुआ है और उनसे दुआएं करवाई जा रही, उनको बुज़ुर्ग समझा जा रहा है और कहा जा रहा है कि जी ये पहुंची हुई सरकार, ये पहुंची हुई है, इसको अपना होश नहीं। भाई जिसको अपना होश नहीं है वो तुम्हारा क्या काम संवारेगा? इस्लाम में ये कोई बुज़ुर्गी नहीं, इस्लाम के अंदर बुज़ुर्गी का ये कोई मेयार नहीं है गंदे रहना। इस्लाम सफाई सुथराई की तरगीब देता है, तलकीन देता है और सफाई सुथराई को पसंद करता है। आप देखें कि सफाई सुथराई के बग़ैर तो इबादत कबूल नहीं। तहारत का दर्जा इबादत में बिल्कुल उतना ही है जितना कि अकीदे के अंदर तौहीद का दर्जा है। अगर तौहीद ना हो अकीदे में, अकीदा कबूल नहीं, इबादत में तहारत ना हो तो इबादत कबूल नहीं। इसलिए हम एक तो अपनी पाकीज़गी का भी करें ख्याल, और वो तो काफ़ी हद तक लोग करते ही हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमारे ज़िम्मे ऐसी जगहें भी आती हैं
कि जिनसे हमारा रोज़ाना वास्ता पड़ता है, उन्हीं जगहों में से एक जगह मस्जिद भी है। अब मस्जिद को इस्तेमाल तो सब करते हैं, नमाज़ पढ़ने के लिए इस्तेमाल किया, वाशरूम और वज़ू खाना इस्तेमाल किया, लेकिन सफाई किसके ज़िम्मे? तो सफाई भी तो सबके ज़िम्मे होनी चाहिए ना, क्या ख्याल? मस्जिद को सब इस्तेमाल, एक इज्तिमाई जगह है। मैंने ये बात चलाई अपने यहाँ कि अगर हमारी नौजवानों की एक जमात बन जाए जिसमें चार पांच नाम आए अभी तक, अगर कम से कम 10 नाम आ जाएं, 10 हमारे ऐसे नौजवान जो बाहिम्मत हों, हिम्मत को होना ज़रूरी है, हौसले को होना ज़रूरी है, ताकत का होना कोई ज़रूरी नहीं, हौसले से आदमी चलता है, जो बाहिम्मत हों वो 10 अशखास अपना हमें नाम लिखवा दें और अपनी एक जमात बना लें, अपनी एक टीम बना लें, वो हर शख्स, हर नौजवान आधा घंटा वो तय कर ले कि मैंने मस्जिद को देना है, वो मैंने मस्जिद की खिदमत करनी, ये मस्जिद का मुझ पर भी हक है। तो अगर 10 बंदे आधा घंटा टाइम दें तो कितने घंटे बनते हैं? 5 घंटे। अगर रोज़ाना 5 घंटे इस मस्जिद को नौजवान दे रहे हों तो मस्जिद की सफाई सुथराई, इसका उजलापन, इसकी नज़ाफत कहाँ जाएगी? इससे कम से कम 10 गुना आगे चली जाएगी। और काम बहुत है, वो हम बताएंगे कि क्या क्या है। तो इसके लिए पहला मेरा तकाज़ा आप हज़रात से मुतालबा यह है कि मौलाना बैठे हैं, मौलाना हसनैन साहिब, ये मौलाना है, इनको कारी साहब ना कहा करें, मौलाना कहा करें। डॉक्टर साहब को अगर आप कह दें ना कंपाउंडर, वो फिर देखें आपके साथ क्या करेगा। या आप किसी को अकाउंटेंट मैनेजर को कह देना मुंशी, फिर देखें वो आपके साथ क्या करता है। ये पूरे आलिम हैं, मुकम्मल आलिम हैं ये। लिहाजा हाफिज़ साहब कहना, कारी साहब कहना, ये इनकी तोहीन है या इनके दर्जे को कम करना है। इनको मौलाना कहा करें, मौलाना, ठीक है जी, ये मौलाना है। तो मौलाना हसनैन साहिब के पास 5 नौजवानों का नाम आ चुका है, बकिया कम से कम मैं चाहता हूँ 10 तो हो जाएं, ज़्यादा हो जाएं उसमें भी कोई कबाहत नहीं है। तो बकिया अफराद थोड़ा सा सिर्फ हाथ खड़ा कर दें, अभी नाम हम बाद में लिख लेंगे कि वो बाद में नाम लिखवा दें, तो वो आधा घंटा देंगे, रोज़ाना देंगे, अपनी मर्ज़ी का देंगे, हम उनको पाबंद नहीं करेंगे, किसी भी नमाज में वो टाइम दे दें और उनको काम बताया हुआ होगा और वो काम करने की अशिया मौजूद होंगी, तो इस तरीके से हमारी मस्जिद बहुत आगे जाएगी। तो कौन कौन जल्दी से हाथ खड़ा कर दें, माशाल्लाह जी, ये तो बुज़ुर्ग हज़रात नौजवानों से भी आगे निकल गए। ये नौजवान कहाँ है, ये सारे नौजवानों को हाथ खड़ा करना चाहिए, ये हारिस क्यों नहीं हाथ खड़ा करता? ये सारे इस उम्र के जो बच्चे हैं वो सबको हाथ खड़ा करना चाहिए, इसमें तो हमें सबको हिस्सा डालना चाहिए। तो हमारी मस्जिद अल्लाह का घर है, जो अल्लाह के घर को साफ़ करेगा अल्लाह उसके दिल को साफ़ कर देगा इंशाअल्लाह। अच्छा जी, एक तो ये है, एक तो ये काम हो गया। दूसरे नंबर पर भाई, हम अपनी गली और महल्ले को भी साफ़ करें। अगस्त का महीना है, इसमें आम तौर पर 14 अगस्त के ऊपर जश्न मनाया जाता है, इसके ऊपर तकारीर भी होती हैं, स्कूलों में भी वो प्रोग्राम रखे जाते हैं और मुख्तलिफ़ इदारों में मुख्तलिफ़ एतबार से प्रोग्राम होते हैं। वो प्रोग्राम होने चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन बात चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो सिर्फ ज़ुबानी जमा खर्च की हद तक होती है। बात कर दी जी, नारा मार दिया जी, तकरीर कर दी जी, हम पाकिस्तान पर जान कुर्बान कर देंगे, लेकिन एक्शन आइटम उससे कोई भी नहीं निकालता, यानी करने का काम क्या है? तो भाई, करने का काम ये है, आप जान कुर्बान ना करें, जान को बचा कर रखें, आप ये शुरू कर दें कि जी अपने घर का फिना और अपने महल्ले को, अपने खाली प्लाटों को साफ़ करने की नियत कर लें। ये हम सारे महल्ले वाले बैठे हैं, अगर सारे महल्ले वाले ये तय कर लें कि मेरे घर से कूड़ा वो किसी रक्शे या रेड़ी के ज़रिए से बाहर तो जाएगा, खाली प्लाट में नहीं आएगा, तो अगर हम सब ये नियत कर लें तो क्या ख्याल है, ये महल्ला साफ़ हो जाएगा नहीं होगा? सब नियत करते हैं। दूसरे नंबर पर नियत ये कर लें कि अगर हम किसी अपनी ज़रूरत के लिए रोड को तोड़ेंगे तो उसको बिल्कुल वैसा ही करेंगे जैसा वो था।
एक मरबा करने से होता है तो ठीक है, वरना दोबारा फिर हम सिमर बजरी का इंतज़ाम करेंगे, फिर उसको ठीक करेंगे, उसको तोड़कर छोड़ेंगे नहीं, ठीक है ना। एक ये नियत कर लें, वरना होता ही है कि गवर्नमेंट जो है 5 साल के लिए रोड बना कर जाती है, 5वें दिन हम तोड़ देते हैं, वो उसके बाद वो पूरे 5 साल वो खड्डों में से लोग गुजरते हैं। अब आप इस रोड पर निकल जाएं, इस पर कोई 7-8 जगहों पर लोगों ने नालियां बनाने के लिए, पाइप गुजारने के लिए नालियां खोदी थी, और वो जूं की तू पड़ी हुई हैं, उनके अंदर खड्डे बने हुए हैं और लोग उनमें परेशान होते हैं। बताओ ये किसका कसूर है? ये सारा कसूर गवर्नमेंट का ही है, कुछ हमारा भी तो है ना। और हम देखें, हम गवर्नमेंट, हम इदारों को ठीक करना और मुल्कों की भैंसें छेड़ना, हम ये नहीं कर सकते। हम ये जो मैं काम जिक्र कर रहा हूँ, हम ये कर सकते हैं, जो कर सकते हैं वो करें, जो नहीं कर सकते उसको छोड़ें, जो हमारे इख्तियार में नहीं है उसका तज़किरा भी ना करें, जो हमारे इख्तियार में है उसको करना शुरू कर, ठीक है जी। तीसरे नंबर पर हम ये कर सकते हैं कि जब हम रोड पर निकलें तो जूस पीकर उसका डब्बा बाहर ना फेंके, और कोई भी चीज़ खाकर रैपर उसका बाहर ना फेंके। ख़ास तौर पर सियाहती मकामात पर हम में से कोई जाए तो ऐसी हरकत ना करे, बल्कि उसको शापर में बंद करके संभाल कर रखे, और जो उसको रखने की जगह वहाँ रखें, ठीक है जी। अपने दोस्तों में, अपने घर के बच्चों में ये आगाही पैदा करें कि हमने अपने माहौल को साफ़ करना है। हमने जैसे अपने घर को साफ़ रखा हुआ है, घर के बाहर को भी साफ़ रखना है, मोहल्ले की मस्जिद को भी साफ़ रखना है, अपने खाली प्लाटों को भी साफ़ रखना है, हमने इस पूरे माहौल को साफ़ करना है, ये आगाही पैदा करें। और आखिरी मैं जो गुजारिश करना चाहता हूँ कि अगस्त का महीना है, ये एक बरसात का महीना है, इसके अंदर मौका है, दरख्त लगाएँ। और पाकिस्तान के लिए जो जान कुर्बान करना चाहता है वो जान कुर्बान ना करे, 1,000 रुपया या 2,000 रुपया कुर्बान कर दे, और उससे क्या करे कि पौधे खरीदे और पौधे लगाए। बल्कि मैं दुकानदारों से भी अर्ज़ करूँगा कि वो इस मौके पर जो बाजे और इस किस्म के मुख्तलिफ चीज़ें बच्चों को बेचने के लिए लाते हैं, उसकी बजाय अगर कोई दुकानदार हिम्मत कर ले और पौधे ख़रीद कर ले आए, और वो वहाँ बड़ा सा बोर्ड लगा दे कि अब की मरतबा मैं 14 अगस्त के लिए पौधे बेचूंगा, तो फिर ये ज़ुबानी जमा खर्च से निकलकर अमल के अंदर बात आ जाए। क्योंकि हर एक के लिए ये मुमकिन नहीं है कि वो नर्सरी पर जाए, पौधे ख़रीद कर लाए। आप 2-3 किस्म के पौधे जो हमारे यहाँ मकामी पौधे हैं, जो हमारी ज़मीन उसको कबूल करती है, तो वो ला कर रख लें पनीरी, और वो सस्ती है। मेरे ख्याल से ज़्यादा 50 रुपये का पौधा है, 50 रुपये का पौधा, इस मजमे में से कौन है जो 50 रुपये का पौधा नहीं ख़रीद सकता? आप में से अल्हम्दुलिल्लाह तमाम अफराद ऐसे हैं कि जो 50-50 पौधे ख़रीद सकते हैं। तो नियत कर लें कि इंशाल्लाह इस सीज़न में हमने ज़्यादा नहीं तो 10-10 पौधे तो लगाने हैं, ठीक है जी। घर में लगाएँ, घर के बाहर लगाएँ, किसी इदारे में आप काम करते हैं वहाँ लगाएं, ये जो रोड के दाएं बाएं ग्रीन बेल्ट बना हुआ है यहाँ लगाएं, ये भी तो आपका मुल्क ही है, गवर्नमेंट की जगह है तो ये गवर्नमेंट भी तो आपकी है, मुल्क भी तो आपका है, तो यहाँ उन पौधों को लगाएं, कुछ दिन पानी दें इंशाल्लाह, फिर चल पड़ेंगे, और ये आपके लिए सदका है। उसके ऊपर, उसके साए में एक परिंदा भी आएगा तो सदक़े का सवाब आपको मिलेगा, ये सारा सदका है। लिहाजा अपने मुल्क को हमने संवारना है मिलजुल कर, ठीक है, बातों से नहीं, अमल से। तो इसकी तमाम अहबाब नियत करते हैं, अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।